नमस्कार। यदि बहुत ज़्यादा खाँसी है, खाँसी से पेशेंट बहुत ज़्यादा परेशान है, खाँसी इतना ज़्यादा है कि पेशेंट को लगता है कि छाती में सुई जैसा चुभ रहा है और खाँसी के साथ यदि पेशेंट को कब्ज़ की भी यदि शिकायत है, तो ऐसे लक्षण में ब्रोनिया 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में लेने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इसी तरह के और भी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और दोस्तों के पास शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।